ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਲਿਬਰਲ ਟੀਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਮੁੱਦਾ ਅੱਜ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ। ਮੁੱਦਾ ਅੱਜ ਦਾ ਰੂਬੀ ਜੀ ਆਪ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਹੋ ਗਏ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ MLA ਬੀਬੀ ਰੁਪਿੰਦਰ ਕੌਰ ਰੂਬੀ ਅੱਜ ਕਾਂਗਰਸ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ, ਨਾਲ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਚਰਨਜੀਤ ਚੰਨੀ ਸੀ, ਨਾਲ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਸੀ, ਨਾਲ ਕੈਬਨਿਟ ਬੈਠੀ ਸੀ, ਨਾਲ ਲੀਡਰ ਬੈਠੇ ਸੀ, ਅਤੇ ਰੂਬੀ ਜੀ ਕਾਂਗਰਸ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਏ। ਇਸ ਪਹਿਲੂ ਦੀ ਖਬਰ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਆ ਰਹੀ ਸੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਦੀ ਖਬਰ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਆ ਰਹੀ ਸੀ। ਹਾਂ, ਤਸਵੀਰ ਬਦਲੀ ਹੈ, ਤਸਵੀਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਬਦਲੇ ਨੇ। ਜੀ ਹਾਂ, ਕਿਸੇ ਸਮੇਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਇਸ ਵਿਧਾਇਕਾਂ ਦੀ ਚਰਚਾ ਸੀ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ 'ਚ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਆਈਆਂ ਕਾਂਗਰਸ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਦੀਆਂ। ਪਰ ਇਹ ਖੇਲ ਕਿਵੇਂ ਹੋਇਆ, ਸਾਰਾ ਪਾਸਾ ਕਿਵੇਂ ਪਲਟਿਆ? ਰੂਬੀ ਸੰਪਰਕ ਵਿੱਚ ਸੀ ਅਕਾਲੀ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ, ਔਰ ਇੱਕ ਸਮੇਂ ਤੈਅ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅਕਾਲੀ ਦਲ 'ਚ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਜਿਹੋ ਜਿਹੀ ਕੈਪਟਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਵਾਲ ਉੱਠ ਰਹੇ ਸੀ, ਕੈਪਟਨ ਦੀ ਜੋ ਸਥਿਤੀ ਸੀ, ਆਪ ਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਚਿਹਰਾ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਉੱਧਰ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਦੌੜ 'ਚ ਮੂਹਰੇ ਨਿਕਲ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਇਸ ਮਾਹੌਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰੂਬੀ ਸਣੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਲੀਡਰ ਵੀ ਆਪ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਵਾਲੇ, ਆਪ ਦੇ MLA ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਸੰਪਰਕ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੀ, ਕੁਝ ਕਾਂਗਰਸ 'ਚ ਵੀ ਜਾਣਾ ਲੋਚਦੇ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚ ਅਮਨ ਅਰੋੜੇ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਚੱਲਦਾ ਸੀ। ਅੱਜ ਵੀ ਸਵਾਲ ਆਇਆ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਮਨ ਅਰੋੜਾ ਕਦੋਂ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਰ ਜੇਕਰ ਮੈਂ ਰੂਬੀ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਰੁਪਿੰਦਰ ਕੌਰ ਰੂਬੀ ਕੱਲ੍ਹ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪਹੁੰਚਦੇ ਨੇ। ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਕ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ ਚਰਨਜੀਤ ਚੰਨੀ ਅਤੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਵਿਚਾਲੇ, ਹਰੀਸ਼ ਚੌਧਰੀ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਕੁਝ ਇੱਕ ਦੋ ਲੀਡਰ ਹੋਰ ਨੇ, ਅਤੇ ਅਚਾਨਕ ਬੂਹਾ ਖੜਕਦਾ, ਕੁੰਡੀ ਖੜਕਦੀ ਆ ਅਤੇ ਕੁੰਡੀ ਖੁੱਲ੍ਹਦੀ ਆ ਅਤੇ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਰੂਬੀ ਜੀ ਮਿਲਣ ਆਏ ਨੇ। ਅੰਦਰ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਗੱਲਬਾਤ ਤੈਅ ਹੁੰਦੀ ਆ ਅਤੇ ਜੀ ਅੱਜ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ ਜੋ ਖਬਰ ਕਿ ਰੂਬੀ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੁਲਾਕਾਤ ਲਈ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਜੀ, ਟਿਕਟ ਪੱਕੀ ਕਰਾ ਲਈ ਜੀ, ਬਠਿੰਡਾ ਦਿਹਾਤੀ ਤੋਂ ਹੀ ਚੋਣ ਲੜੇਗੀ ਜੀ ਕਾਂਗਰਸ ਵੱਲੋਂ, ਫਿਲਹਾਲ ਟਿਕਟ ਪੱਕੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਮਿਲੇਗੀ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਮਾਂ ਦੱਸੇਗਾ। ਸੋ ਆਹ ਖਬਰ ਬਾਹਰ ਆਈ, ਪਰ ਕੀ ਇਸ ਮੁਲਾਕਾਤ ਨੇ ਹੀ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਾਇਆ ਜਾਂ ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਨੇ? ਜਿਸ ਨਜ਼ਰੀਏ ਨਾਲ, ਜਿਸ ਗਹਿਰਾਈ ਨਾਲ ਰੂਬੀ ਨੇ ਅੱਜ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਸਾਫ਼ ਹੈ ਕਿ ਰਾਜਨੀਤੀ, ਬਠਿੰਡੇ ਖੇਤਰ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨੂੰ, ਰੂਬੀ ਨੂੰ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਵੀ ਅਹਿਮ ਦੱਸੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਰੂਬੀ ਇਸ ਮੌਕੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਸਿੱਧੇ ਰੂਪ 'ਚ ਛੱਡਣ ਵਾਲੀ 6ਵੀਂ MLA ਆ। 6 MLA ਆਪ ਨੂੰ ਛੱਡ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਜੀ ਹਾਂ, 6 MLAਆਂ ਦਾ ਛੱਡਣਾ ਇਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸਵਾਲ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਖਪਾਲ ਖਹਿਰਾ, ਪਰਮਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ, ਜਗਦੇਵ ਸਿੰਘ ਕਮਾਲੂ, ਇਹ 3 MLA ਜਿਹੜੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜਹਾਜ਼ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਸੀ ਕਿ ਨਾਲ ਖੜਾ ਕੇ ਫਟਾਫਟ ਫੋਟੋ ਖਿਚਾਈ। ਇਹ ਉਹ ਸੁਖਪਾਲ ਖਹਿਰਾ ਜਿਹੜੇ ਕਦੇ ਸਿਸਮਾ ਫਾਰਮ ਹਾਊਸ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਕੈਪਟਨ ਦੇ ਫਾਰਮ ਹਾਊਸ ਦੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਦੇਖੋ ਜੀ ਕਬਜ਼ਾ ਕਰ ਲਿਆ ਜੰਗਲਾਤ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ, ਆਹ ਦੇਖੋ ਜੀ। ਉਹ ਖਹਿਰਾ ਜੀ ਫਿਰ ਕੈਪਟਨ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਅਤੇ ਹੁਣ ਕੈਪਟਨ ਬਾਹਰ ਹੋ ਗਏ ਅਤੇ ਖਹਿਰਾ ਜੀ ਅੰਦਰ ਨੇ। ਸੋ ਜਾ ਕੇ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਨਾਲ ਵੀ ਮਿਲਿਆ ਸੀ, ਦਿੱਲੀ ਵੀ ਜਾਇਆ ਸੀ। ਸੋ ਸੁਖਪਾਲ ਖਹਿਰਾ, ਪਰਮਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ, ਜਗਦੇਵ ਸਿੰਘ ਕਮਾਲੂ, ਇਹ 3 MLA ਸਿੱਧੇ ਹੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਵੱਖਰੀ ਪਾਰਟੀ ਵੀ ਬਣਾ ਲਈ ਸੀ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਤਾਂ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਸਾਥੀ ਕਵਰ ਸੰਧੂ ਵੀ। ਸੋ ਇਹ 3 ਕਾਂਗਰਸ 'ਚ ਗਏ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 2 ਦੇ ਅਸਤੀਫੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚੋਂ MLA ਮਾਸਟਰ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਨੇ ਅਤੇ HS ਫੂਲਕਾ ਨੇ। ਸੋ ਇਹ 2 ਅਸਤੀਫੇ ਪਏ ਨੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ 3 ਅਤੇ 2 5 ਅਤੇ 6ਵੀਂ ਬੀਬੀ ਰੁਪਿੰਦਰ ਕੌਰ ਰੂਬੀ, 6 MLA ਕਾਂਗਰਸ 'ਚ, ਮਤਲਬ ਕਿ 6 MLA ਆਪ ਨੂੰ ਛੱਡ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚੋਂ 4 ਅੱਜ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਚਲੋ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ 7ਵਾਂ MLA ਵੀ ਸੀ, ਸੰਦੋਆ ਰੋਪੜ ਤੋਂ MLA, ਜਾ ਵੀ ਆਇਆ, ਫੋਟੋ ਵੀ ਖਿਚਾ ਲਈ ਕੈਪਟਨ ਨਾਲ, ਨਾਲ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਸਪੀਕਰ ਵੀ ਸੀਗੇ ਰਾਣਾ ਕੰਵਰਪਾਲ ਹੋਰੀ, ਉਹ ਫੋਟੋਆਂ ਖਿਚਾ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਵੀ ਆ ਗਏ। ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਕਹਿੰਦੇ ਡੈਪੂਟੇਸ਼ਨ 'ਤੇ ਗਿਆ ਸੀ, ਸੋ ਮੁੜਿਆ। ਸੋ ਉਹਦੀ ਵੀ ਚਰਚਾ। ਸੋ 7 ਤਾਂ ਇਹ ਹੋ ਗਏ। ਕਹਿਣ ਵਾਲੇ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ 9 MLA ਸਹੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਛੱਡ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਆਪਾਂ, ਪਰ 6 ਤੱਕ ਰਹੀਏ, 7ਵੇਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ, 9ਵੇਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ। 3 ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਏ, 4ਥੀ ਬੀਬੀ ਅੱਜ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਗਈ, 4 MLA ਸਿੱਧੇ ਰੂਪ 'ਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਏ ਅਤੇ 2 ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਅਤੇ HS ਫੂਲਕਾ। ਸੋ ਜੇਕਰ 6 MLA ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਵੀ ਸਵਾਲ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇਸ ਮੌਕੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਹੁਣ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਭੂਮਿਕਾ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਤਕਨੀਕੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਸ ਮੌਕੇ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਹੱਕਦਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ।
पर ये चली जाता क्योंकि स्पीकर साहब का अजे आशीर्वाद हासिल आ, अजे सारे अस्तीफे मंजूर नहीं किए, सारे लांभे नहीं किया, खैरां जरूर लांभे किया क्योंकि हुण जिमनी चोण हो नहीं सकती, इसलिए अस्तीफा मंजूर आ। बाकी अजे लाइन च ने कि उन्हां दा की बनना। सो इस नज़रिए तो हले वो आप दे MLA गिने जाते हैं, जिमें साथ छड़ के नाल अकाली दल का ढींडसियां दे मुंडे होरी, सो परमिंदर ढींडसा होरी वह अजे भी MLA अकाली दल की गिने जाते हैं, बेशक उन्होंने वक्री पार्टी बना ली। सो उस नज़रिए तो इस मौके आम आदमी पार्टी की गिणती घट गई। चलो आप गिणती के हिसाब न देखिए, कांग्रेस 77 सीटा जित के आँदी आ, तीन जे गिणते भी है तो 80 होंगे ने, हुण जेकर इन्हों का अस्तीफा प्रवान हो गया बार भी कर लिया तो भी 77 तो है ही ने कांग्रेस को। उस तों बाद आम आदमी पार्टी 20 सीटा अपनिया सी, दो नाल दे सीगे जिहड़े लोक इंसाफ पार्टी वालों बैंस भरा कट्ठे रले सी, मतलब कि समझौते नाल लड़े सीगे, सो पर वो दो वक्रे भी कर लिए तो भी 20 सीटा सीधिया आम आदमी पार्टी कोल सी। इन्हां दे विचों 6 सीधे छड़ चुके ने, सो 14 रह गए जनाब। चलो उस तों बाद अकाली दल 15 आप जितते सी, 3 BJP वाले जितते सी, उन्हां नूं मिला के 18 बनते सी, हुण 3 तां अड्डे ने वो तो गिने नहीं जाने BJP वाले दा नाल। सो अकाली दल वाले 15 ने, 15 चो भी जे हुण परमिंदर ढींडसे उन्हां नूं अड गिण लोगे तां भी ये भी 14 ने। सो खासा नेड़े टाई चल रही आ कि की वो 14 ने, ये भी 14 ने, जां वो हुण 9 चले गए, जां उच्चों 7 चले गए। उस हिसाब नाल कितना किते इस मसले दे उत्ते विधानसभा दे विच की मुद्दा खड़ा करन दी हिम्मत करेगी अकाली दल, ये सवाल आ। सवाल जनाब 6 MLA छड्डण दा ही है जां लगातार आम आदमी पार्टी नूं उहनां दे लीडर छड्डदे जा रहे ने। पंजाब 2022 दीआं चोणां तों पहलां कांग्रेस दे घर कलेस, चोणां तों पहलां अकाली दल बैकफुट ते, ते उस दौरान पंजाब दे पिंडां च सत्थां च लोकां च बसां च एक बार आप दी चर्चा फिर चलती है। लोग यह भी कहन लग गए कि भाई ये दोवें पार्टियां परखियां हुई ने, चल इस बार आप नूं अजमा के देख लो। उस आप दी चर्चा पंजाब च चलती आ, पर उन्हां दे घरे अंदर खासा कलेश आ। कांग्रेस का कलेश दिखता सी, अकाली दल दीआं कमजोरियां दिखदियां सी, इन्हां दा कलेश अंदर धुखी जांदा सी। सो सामने कदों आउण लगा, जदों भगवंत मान नाराज़ होकर घरे बैठे, जदों मुख्यमंत्री दे उम्मीदवार वजों मंग तुरी, तो फिर उही कहानी तुरी कि दिल्ली वाले फिर आके कब्जा कर रहे ने, राघव चड्ढा पार्टी नूं चला रहे ने जी, ये मसले उठे। सो उस आम आदमी पार्टी की स्थिति यह होगी कि पिंडां च चर्चा तुरे, इधर घर च कलेश छिड़े, तो लीडर लगातार छड्डदे जाण। छड्डण दी शुरुआत हुण तो नहीं, पहले समय तो ही हो चुकी है। क्या यह जा रहा कि जदों आम आदमी पार्टी 2017 च 100 सीटां जितने का दावा किया, उस समय जिहड़े 114 उम्मीदवार लड़े मैदान दे विच उतर के MLA दीआं चोणां लड़े, उहनां दे विचों कहिंदे जी 67 तों वध उम्मीदवार साथ छड़ चुके ने, उन्हां चों MLA भी गिणो, MLA नहीं जित बने वह भी गिणो। सो 117 दे विचों कहिंदे 114 तो यह लड़े से, 3 तो मेरा ख्याल लोक इंसाफ पार्टी के उम्मीदवार लड़े ने जिन्हां चों 2 MLA बने भी ने। सो जे 114 तो लड़े से तो उहदे विचों कहिंदे 67 उम्मीदवार अजिहे ने जिहड़े आप दा साथ छड़ चुके ने। सो जिन्हां नूं MLA दी टिकट दित्ती वह भी हुण आप दे नाल नहीं, यह भी जांच दा विशा। उस तों पहलां 4 मैंबर पार्लीमेंट आम आदमी पार्टी नूं देश भर दे विच जेकर किसी ने पहचान दवाई तो वह पंजाब सी, जिहनूं वड्डे पद्धर ते सामने लैके आए। 4 MP जिता के भेजे पहली बार च, ते उहनां च भगवंत मान भी सी, उहनां च धर्मवीर गांधी भी सी, उहनां दे विच साधु सिंह भी सी, प्रोफेसर साधु सिंह, उहदे विच हरविंदर सिंह खालसा भी सी। सो ये 4 MP जितदे ने, ते अज ना तां पार्टी दे नाल धर्मवीर गांधी ने, ना प्रोफेसर साधु सिंह ने, ना हरिंदर सिंह खालसा ने, कल्ले भगवंत मान जरूर नाल हैगे। सो 3 मैंबर पार्लीमेंट साथ छड़ चुके ने, ते हुण आपां MLA दी गल कर चुके हैं कि उहनां दे 9 दे दावे किए जा रहे हैं विरोधी पार्टियां वालों, 7 दी गिणती सामने समझ आउंदी है कि 6 छड्ड गए, 7वां जाके वापस आ गया। सो 6 पक्की तरह छड़ चुके ने। सो इस हिसाब नाल इस चिंता आम आदमी पार्टी नूं विचारन लई सोचण लई मजबूर करेगी, क्यों तुहाडा साथ लगातार छड़दे जा रहे ने। दूसरे पासे जिन्हां नूं लियाउणा चाहुंदे ने आउण लई तैयार नहीं, किस किस दर ते दस्तखत नहीं दित्ती, किस किस दर ते बूहा जाके नहीं खड़काया, किहड़ी किहड़ी चौखट ते मत्था नहीं टेकिया आम आदमी पार्टी ने कि आ जाओ मुख्यमंत्री दा उम्मीदवार बनाउने आ, पर नहीं आ रहे। जिहड़ा बनना चाहुंदा, जिहड़ा कोठे चढ़ के रौला पा रहा कि मैं बनना, उहनूं बना नहीं रहे। भगवंत मान मेज़ ते खड़ खड़ के लोगों का धन्यवाद करता सी, घरे सवेरे 4 बजे चाह का पतीला धर लेंदे सी कि मेरे हक च नारे मारन आ रहे हैं कि मुख्यमंत्री का उम्मीदवार बनाओ, उन्हूं बना नहीं रहे। जिन्हें पंजाब च काम किया, जिन्हें पार्टी खड़ी की, जिदे नाल पार्टी पहचानी जाती है, उस भगवंत मान नूं कहिंदे उम्मीदवार नहीं बनाउणा जी मुख्यमंत्री का, वह कलेश अजे भी चली जाता। और जिन्हां नूं बनाउण तुरे वह मन्ने नहीं, किनू किनू नहीं बनाउण तुरे,
संत बलबीर सिंह सींचेवाल कहते नहीं जी, पहले एक बार एमपी टिकट देन भी गए सी, कहते नहीं जी मैं नहीं। फिर बलबीर सिंह राजेवाल उहदे तक भी गए, हाल तक तो नहीं मन्ने, कदों मन जाण पता नहीं। फिलहाल बलबीर सिंह राजेवाल भी नहीं मन रहे कि मैं मुख्यमंत्री चेहरा बनना। उधर जे जे सिंह फौज मुखी रहे, उन्हां तक भी पहुँच की थी, उत्थे भी गल नहीं बनती दिखी है। फिर जिहड़े ओबराए ने एस पी सिंह ओबराए, दुबई तो बड़े उद्योगपति बड़े कारोबारी, उन्हां तक पहुँच की थी, वह भी नहीं मन्ने। सो किहड़े किहड़े चेहरियां तक पहुँच की थी। चर्चा नवजोत सिद्धू भी दी चली, चर्चा सुच्चा सिंह छोटेपुर की भी दोबारा चली, तो चर्चा गुरप्रीत घुग्गी तक भी चली। घुग्गी दे घर दे उत्ते दरवाजा ही नहीं खड़काया घुग्गी दा, घुग्गी दी बैले नहीं बजाई, घुग्गी दे चौखट पट पट के भी अंदर बड़ियां पार्टियां कि आ जाओ गुरप्रीत घुग्गी दोबारा लैके जाना। घुग्गी कहिंदी हुण नहीं डारी मारनी, देख ली मैं राजनीतिक उडारी, हुण नहीं भरनी। इधर जिहड़े नवजोत सिंह सिद्धू की चर्चा करते ने जां हुण भी चर्चा एक बार फिर तुरी आ कि की रूबी दा इधर आना, भगवंत मान दा हनुमान बन के आना, भगवंत मान दा सुनेहा लैके आना बनना की है, क्योंकि रूबी ने अज शामिल होण लग्या प्रैस कॉन्फ्रेंस एक बार फिर बार बार गल दोहराई कि मैं तो आवाज़ चक रही थी भगवंत मान नूं मुख्यमंत्री का चेहरा बनाओ, वह मन्ने नहीं, मेरा यह गुस्सा है, मेरी यह लड़ाई आ। सो की वह भगवंत मान नूं जेकर उधर मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं बनाया जाता कि वह इधर भी आ सकते हैं, कि वह कांग्रेस आ सकते हैं, और इधर जे नवजोत सिंह सिद्धू नूं चेहरा नहीं बनाया जा सकता ये आप जा सकते हैं। लोगों चर्चा भगवंत तो इधर आ सकते हैं है, इस तरह होर एम एल ए अमन अरोड़ा वर्गे तो इधर आ सकते हैं, पर नवजोत सिंह सिद्धू आप जा सकते हैं, ये अपने आप सवाल है। कि अरविंद केजरीवाल अपने तो उच्ची ताकत, अपने तो बड़ी ताकत, अपने तो प्रवानित चेहरा, अपने तो पहचानिया चेहरा मंजूर कर पाएंगे? एक होर पहलू, प्रगट सिंह, प्रगट सिंह भी उस सूची शामिल है जिहड़ी सूची संत सींचेवाल, जिहड़ी सूची राजेवाल, जिहड़ी सूची जे जे सिंह, जिहड़ी सूची एस पी सिंह ओबराए वर्गे नाम शामिल है, उन्होंने प्रगट सिंह का नाम भी शामिल है कि आम आदमी पार्टी ने कदे प्रगट सिंह तक भी पहुँच की थी कि थोनू मुख्यमंत्री का चेहरा बनावांगे। हुण ना तो प्रगट सिंह ने हामी भरनी है, ना ही केजरीवाल बोलन लगे ने, ना ही उन्होंने पार्टी, पर चर्चावां निकल के आईयां कि अरविंद केजरीवाल और प्रगट सिंह विचाले बैठक हो चुकिया सी, मुख्यमंत्री चेहरे को लेकर खासी सहमति बनती नज़र आ गई सी। सवाल कित्थे आके फसया जदों कहिंदे प्रगट सिंह ने कहा कि तुसी जो जिवें बनाउणा चाहुंदे हो उवें कम करांगे, पर टीम पंजाब दी होएगी, टीम पंजाब दी अगवाई च कम होएगा, मेरी टीम तुहाडी पार्टी दी टीम ही होएगी पर टीम पंजाब चों लई जाएगी, वह कम करेगी, ना कि दिल्ली वाले आके चलाउणगे। जदों केजरीवाल लग्गिया कि तां पहलां ही पंजाब दी टीम दी गल करदा, ये तो उही बोली है जिहड़ी सुखपाल खहरा बोलता सी। सो कहिंदे जदे सति श्री अकाल करती, कोई ना फिर मिलेंगे प्रगट सिंह जी, तो वह मुड़ के मुलाकात नहीं हुई। तो जानू इधर इन्होंने पटियाले वाला राजा ढा लिया, तो चन्नी नूं मुख्यमंत्री बना के आप मंत्री बन गए। चलो सो इस स्थिति दे विच जिहड़े प्रगट सिंह नूं मंजूर नहीं कर पा रहे वो नवजोत सिद्धू नूं कित्थों मंजूर करनगे? सो इसलिए पंजाब दे मूहरे एक नवां दृश खड़ा कि पंजाब भरोसा करना चाहुंदा, पंजाब सोचना चाहुंदा आम आदमी पार्टी बारे, इन्हां पार्टियां दे बराबर रख के सोचना चाहुंदा, पर ये पार्टी अपने लीडरां नूं लैके दुविधा दे विच है। एम एल ए दी चोण लड़ वाले साथ छड्ड चुके ने, मौजूदा एम एल ए साथ छड्डी जांदे ने, एम पी जिते हुए साथ छड्ड गए। सो ये सारे सवाल आम आदमी पार्टी मूहरे खड़े ने कि कित्थे स्थिति उन्हां दी है। पर ये सब दे दरमियान अज जदों शामिल किया गया बीबी रूबी नूं, तद जिहड़े बोल चरणजीत चन्नी होरां ने बोले, ये बोल भी आम आदमी पार्टी नूं तकलीफ देने, खासकर केजरीवाल नूं, जिहड़े कहिंदे सी आम लोकां दी पार्टी, आम लोकां दी सरकार, आम लोकां दे लीडर, उहनां दे मूहरे चन्नी हुण चुनौती बन के खड़े ने। बेशक लगातार एम एल ए बनते रहे हैं, कैबिनेट मंत्री बन ले, चंगा रुतबा है, चंगा अहुदा है, हैं चाहे कारोबार तकड़े ने, कामकार वधिया ने, पर पिछोकड़ जिथों तुर के आए सी, जिस कच्चे घर चों आए सी, जिस कच्चियां बीहियां चों आए सी, जिहड़े कच्चे कोठियां चों निकल के आए सी, सधारण घर चों आए सी, वह सारी इबारत उन्हां कोल है, वह इतिहास उन्हां कोल है, वह जीवन जांच उन्हां कोल है, वह शब्द जदों देसी बोलते हैं तो लोगों को लगता साडी वह बोली बोल रहा है चरणजीत चन्नी। जो अज उन्होंने गल्लां कीतियां कि पता है गुल्ली डंडा की हुंदा, बांदर किला किवें खेडी दा पता है, जब घर तपन लगते ने कहर की गर्मी हुंदी आ हैं, तो फिर कोठे ते जाके मंजा डाउणा पैंदा, तो फिर कहिंदे थले गिल्ली चादर ते उपर पग दे उत्ते पानी छिड़क के लैणा पैंदा। आउंदा केजरीवाल नूं पता है दुद्ध चोणा आउंदा कहिंदे हैं, सन्नी किवें रलाई दी आ पता कहिंदे? जदों ये सवाल खड़े किए तद लोगों को लग्या लै भाई बिल्कुल साडे वर्गा बंदा आ जिहड़ा आम आदमी पार्टी वाला, उन्होंने उन्हां तों मोटो खोया, उन्हां तों झंडा खोया आम आदमी पार्टी वाला, ये भी
ਇਹ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਵੀ ਹਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਨੂੰ ਵੀ ਹਜ਼ਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਬਦ ਕਿਹਾ ਨਾਲ ਸਿੱਧੂ ਬਿਠਾਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਕਹਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਕੰਨੀ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਕਹੇ ਸੀ, ਪਰ ਦਰਦ ਕਈਆਂ ਦੇ ਹੋਇਆ ਹੋਣਾ ਜਦੋਂ ਚੰਨੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਟੀਕਾ ਲਾ ਕੇ ਦੁੱਧ ਵੀ ਚੋਣਾ ਆਉਂਦਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹਦੇ ਕਿਹਦੇ ਟੀਕਾ ਚੁਭਿਆ ਹੋਣਾ ਜਾਂ ਕਿਹਦੇ ਕਿਹਦੇ ਅਜੇ ਲੱਗ ਜਾਣਾ। ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਟੀਕੇ ਲਾਉਣੇ ਵੀ ਚਰਨਜੀਤ ਚੰਨੀ ਬਖੂਬੀ ਸਿੱਖ ਗਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਗਏ ਕਿ ਜਾਂ ਮੈਂ ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸਾਡੀ ਬੇਬੇ ਹਾਰੇ 'ਚ ਦੁੱਧ ਰੱਖਦੀ ਸੀ, ਦੁੱਧ ਕਿਵੇਂ ਕੱਢਦਾ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਪਤਾ, ਅਤੇ ਬੇਬੇ ਤੋਂ ਅੱਖ ਬਚਾ ਕੇ ਚੋਰੀ ਮਲਾਈ ਕਿਵੇਂ ਖਾਣੀ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ। ਹੁਣ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਮਲਾਈ ਖਾਣੀ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ, ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਜਾਂ ਸੱਚੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਹਾਰੇ ਵਾਲੀ ਉਹ ਮਲਾਈ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ। ਹਾਂ, ਪਰ ਚੰਨੀ ਨੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਮਲਾਈ ਖਾਣੀ ਵੀ ਜਾਣਦਾ ਅਤੇ ਟੀਕਾ ਲਾ ਕੇ ਦੁੱਧ ਚੋਣਾ ਵੀ ਜਾਣਦਾ। ਸੋ ਅਜੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਟੀਕੇ ਲੱਗਣਗੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੋਏਗੀ। ਫਿਲਹਾਲ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਅੱਜ ਇੱਕ ਝਟਕੇ ਦੇ ਰੂਪ 'ਚ ਟੀਕਾ ਜ਼ਰੂਰ ਲੱਗਿਆ ਅਤੇ ਹੋਰ ਝਟਕੇ ਅਜੇ ਲੱਗ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਕਾਂਗਰਸ ਅੰਦਰੂਨੀ ਆਪਣੇ ਝਟਕਿਆਂ ਨੂੰ ਸਹਿ ਪਾਏਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਕਦੋਂ ਕਰੰਟ ਮਾਰ ਦੇਣ। ਇਸ ਲਈ ਚੰਨੀ ਨੂੰ ਸੁਚੇਤ ਰਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਮੁੱਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਚਹਿਰੀ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਫਿਰ ਪਰਤਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਰਹੋ ਲਿਬਰਲ ਟੀਵੀ ਪੰਜਾਬੀ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਲੋਕਾਂ ਲਈ।